अस्सलाम वालेकुम। अनदर अचीवमेंट ऑफ सिराज रियल एस्टेट एंड बिल्डर्स। आज हम मौजूद हैं प्रीसन 4 के 500 गज के प्लॉट के ऊपर, जिसकी डिगिंग स्टार्ट हो चुकी है अल्हम्दुलिल्लाह। पिछले दिनों इसकी सॉइल टेस्टिंग की आपको इन्फॉर्मेशन इसी चैनल सिराज रियल एस्टेट एंड बिल्डर्स की मिली थी। फर्दर इंशाल्लाह कंस्ट्रक्शन की स्टेजेस के साथ साथ आपको अपडेट करते रहेंगे, ताकि आप हम में और नॉर्मल ठेकेदारों में यानी लोकल ठेकेदारों में फ़र्क महसूस कर सकें।